बच्चों, ये देखो बच्चों कितना प्यारा घर है। अरे वाह बच्चों, ये तो झोपड़ी टाइप में है। अरे बच्चों, घर के पीछे तो एक प्यारा सा पेड़ भी है। चलो आगे देखते हैं। अरे बच्चों, ये क्या है? अरे ये तो एक बत्तख है। बच्चों, ये देखो कितनी प्यारी बत्तख है और वाह कितनी क्यूट लग रही है। चलो बच्चों, ये देखो इसके साइड में तो एक चाबी भी है। चलो इस बत्तख को चलाकर देखते हैं। चलो बच्चों ये देखो, इस क्यूट सी बत्तख के साइड में चाबी थी। हमने चाबी को तो भर दिया है। अब देखो इस बत्तख को चलाकर देखते हैं। चलो यहाँ पर रख देंगे। ये देखो यहाँ पर थोड़ी प्लेन जगह है, यहाँ रख देंगे। और अब देखो बत्तख तो डांस कर रही है बच्चों। वाह कितनी प्यारी बत्तख है। चलो इसे इधर को कर देते हैं। ये देखो बच्चों, बत्तख तो बहुत बढ़िया डांस करती है। वाह देखो बच्चों, कितना बढ़िया डांस करती है बत्तख। मगर बच्चों, तुमने कोई आवाज सुनी? Help me! बच्चों, लगता है कोई हमें मदद के लिए पुकार रहा है। चलो बच्चों, इस प्यारी सी बत्तख को इसके घर पर छोड़ देते हैं और फिर देखते हैं हमें कौन पुकार रहा है। ये देखो बच्चों, हमने प्यारी बत्तख को तो इसके घर पर बिठा दिया है और अब चलते हैं आगे की ओर। देखते हैं हमें कौन मदद के लिए पुकार रहा है। चलो बच्चों, और बत्तख को बाय बाय कहते हैं। बत्तख बाय बाय, हमें जाना होगा। ये देखो बच्चों, साइड में तो कोई नजर नहीं आ रहा, मगर ये आवाज तो इधर से आ रही है। अरे बच्चों, ये आवाज तो यहाँ से आ रही है। देखो, अरे हाँ, आवाज तो इसके अंदर से आ रही है। मगर बच्चों, यहाँ पर तो हरी हरी घास उगी है और यहाँ तो कोई भी नजर नहीं आ रहा। चलो बच्चों, इसके अंदर देखते हैं कौन है। चलो बच्चों, जल्दी से इस हरी घास को तो यहाँ से निकाल देंगे। और देखो इसके अंदर जल्दी से मट्टी को हटा कर देखते हैं इसके अंदर क्या है। अरे बच्चों, ये तो एक टायर है। लगता है इसके अंदर कोई गाड़ी दबी हुई है। अरे बच्चों, ये देखो दूसरा टायर। अरे ये क्या है? चलो बच्चों, जल्दी से देखते हैं इसके अंदर क्या है। अरे ये तो ट्रैक्टर लगता है। चलो बच्चों, जल्दी से देखते हैं। चलो इसे निकालते हैं। अरे नहीं बच्चों, ये तो एक ट्रैक्टर ही है। अरे वाह, ये देखो बच्चों, ये तो एक ट्रैक्टर है जो कि बहुत प्यारा ट्रैक्टर है। अरे बच्चों, लगता है ये काफ़ी दिन से अंदर दबा था, तभी तो ऊपर हरी हरी घास भी उगाई। अरे बच्चों, ये ट्रैक्टर तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम में था। अरे चलो, अब इसकी प्रॉब्लम दूर हो गई। चलो बच्चों ये देखो, इसके ऊपर तो फार्म लिखा है और नंबर 682 लिखा है। वाह बच्चों, ट्रैक्टर कितना प्यारा है। ये देखो बच्चों, चलो बच्चों, इस ट्रैक्टर को चलाते हैं। अरे बच्चों, ये देखो पीछे की तरफ क्या है। अरे बच्चों, ये तो एक प्यारी सी जेसीबी है। अरे वाह, ये देखो कितनी प्यारी जेसीबी है बच्चों। और ये देखो जेसीबी के ऊपर तो ये चैन भी रखी है बच्चों। लगता है इस जेसीबी का काम है किसी गाड़ी को गड्ढे के अंदर से निकालना और किसी की मदद करना। और ये देखो बच्चों, ये तो पीछे एक पेड़ भी है जो कि काफ़ी खूबसूरत पेड़ है बच्चों। हरा भरा पेड़ है और हमको भी पेड़ लगाने चाहिए बच्चों। ये देखो कितना बढ़िया पेड़ है। चलो बच्चों, तो अब हम अपने ट्रैक्टर को लेकर आगे चलते हैं। चलो बच्चों। अरे बच्चों, तुम्हें कुछ दिखाई पड़ा? अरे इस गड्ढे के अंदर तो ये रेड कलर का महिंद्रा ट्रैक्टर गिर गया है बच्चों। अरे ये देखो,
ये तो बुरी तरीके से फंस गया है बच्चों। अरे बच्चों ये देखो, इधर तो एक फोर्ड ट्रैक्टर है। ये फोर्ड ट्रैक्टर तो इसकी मदद करने के लिए खड़ा है। और ये देखो, मगर इस ट्रैक्टर को कैसे निकालेगा? इसके पास तो ना कोई जंजीर है और ना ही कोई रस्सी। चलो बच्चों अपने आसपास देखते हैं। बच्चों आसपास तो कोई नजर नहीं आ रहा। अरे बच्चों एक आइडिया। बच्चों ऐसा करते हैं, जहाँ वो जेसीबी खड़ी थी उसके पास चलते हैं और उस जेसीबी को लेकर आते हैं और फिर इस ट्रैक्टर की मदद करेंगे। चलो बच्चों जल्दी से चलते हैं। ये देखो बच्चों, हम जेसीबी के पास आ गए हैं और अब जेसीबी को लेकर चलते हैं। चलो। बच्चों ये देखो हमारी जेसीबी, और ये तो इस महिंद्रा ट्रैक्टर के पास पहुंच गई है। चलो बच्चों देरी ना करते हुए इस ट्रैक्टर को बाहर निकालते हैं। चलो बच्चों हमने ट्रैक्टर के नीचे की साइड जंजीर को बांध दिया है और देखो जंजीर को हमने जेसीबी में भी लगा दिया है और अब हम ट्रैक्टर को बाहर निकालेंगे। चलो बच्चों क्रेन की मदद से। बच्चों ये देखो, इस प्यारी जेसीबी ने कुछ ही सेकंड के अंदर इस महिंद्रा ट्रैक्टर को गड्ढे से बाहर निकाल दिया है। ये देखो बच्चों, इस जेसीबी को एक प्यारा सा थैंक यू कहना तो बनता है। थैंक यू प्यारी जेसीबी, ट्रैक्टर को बाहर निकालने के लिए। चलो बच्चों अब ये ट्रैक्टर अपनी मंजिल पर आराम से चला जाएगा और जेसीबी को हम वहीं खड़ा कर आते हैं। चलो बच्चों। बच्चों जहाँ से हम जेसीबी को लेकर गए थे वहीं पर हमने जेसीबी को खड़ा कर दिया है। चलो बच्चों अब हम अपने ट्रैक्टर को लेकर आगे चलेंगे। बच्चों ये रहा हमारा फार्मर ट्रैक्टर और ये देखो ये रहा वो महिंद्रा ट्रैक्टर जो कि गड्ढे में फंसा था और वो रहा फोर्ड ट्रैक्टर। ये देखो बच्चों इन दोनों ट्रैक्टर को बाय बाय कर कर हम चलते हैं आगे। बाय बाय महिंद्रा ट्रैक्टर और बाय बाय फोर्ड ट्रैक्टर। चलो हम चलते हैं आगे। बच्चों ये देखो ये क्या है? अरे बच्चों यहाँ तो टायर पड़े हुए हैं। ये देखो बच्चों लगता है यहीं आसपास कोई गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया है। जो ये देखो यहाँ क्या दबा हुआ है? अरे बच्चों ये तो कोई गाड़ी है। चलो बच्चों इसे जल्दी से निकालते हैं। चलो बच्चों जल्दी से मट्टी को हटाकर इसे गाड़ी को बाहर निकालते हैं। अरे बच्चों ये तो एक लंबा वाला ट्रक लगता है। अरे हाँ बच्चों ये तो एक ट्रक है। अरे ये तो कितना बड़ा ट्रक है, मगर ये मिट्टी के अंदर कैसे दब गया? चलो बच्चों जल्दी से इसको बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों ये तो मिट्टी के अंदर धंसा हुआ है। ये देखो ये तो निकल गया। अरे बच्चों ये देखो इसके ऊपर तो बाहुबली छपा है। अरे बच्चों ये तो बहुत बड़ा ट्रक है। चलो जल्दी से इसे यहाँ पर रख देते हैं। मगर बच्चों इसके तो बीच वाले टायर निकल गए हैं, जो कि टायर यहाँ पर पड़े हैं। चलो बच्चों जल्दी से इन टायर को इस ट्रक में लगा देते हैं। बच्चों इन टायर को लेकर चलेंगे और ट्रक में लगा देंगे। ये देखो ट्रक को हमने उल्टा कर दिया है और इधर से टायर को लगाएंगे ये वाले को और फिर ये वाले टायर को लगा देंगे। अब इस वाले टायर को लेंगे और इसके अंदर लगा देंगे। जो ये देखो अब इस वाले टायर को लेंगे
और यहाँ पर इसको भी लगा देंगे। ये देखो, इसको यहाँ पर लगा देंगे और बच्चों फिर हमारा ट्रक बिल्कुल ठीक हो जाएगा। चलो बच्चों, तो जल्दी से इस टायर को लगा देते हैं। ये देखो बच्चों, ने इस टायर को तो लगा दिया है। ये देखो, अब ट्रक को करते हैं सीधा। ये देखो बच्चों, हमने ट्रक को सीधा कर दिया है। ये देखो बच्चों, कितना बड़ा ट्रक है। चलो इस ट्रक को बाय बाय कहते हैं। ट्रक बाय बाय। चलो हम आगे चलते हैं। तो ये रहा हमारा ट्रैक्टर। अब हम अपने ट्रैक्टर को लेकर चलते हैं। बच्चों, इस प्यारे ट्रैक्टर को हमने इस छोटी सी बत्तख के यहाँ खड़ा कर दिया है, जो कि ये बत्तख का घर है। देखो कितना प्यारा बत्तख का घर है और हमने इस ट्रैक्टर को यहीं खड़ा कर दिया है। चलो बच्चों, इन सभी को बाय बाय कर कर हम चलते हैं घर। आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलो बच्चों, बाय बाय।